कैसे हो आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। कुकिंग विद किरण चैनल में आपका वेलकम है। आज मैं आपको रूई जैसे सॉफ्ट केक से पाइनएप्पल केक बनाना बताने जा रही हूँ। चलिए देखते हैं। पाइनएप्पल केक बनाने के लिए यहाँ पर मैंने रूई जैसे सॉफ्ट केक को लिया है। अगर आपको यह केक बनाना है तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आइए केक के लिए हम क्रीम बनाते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे टॉपिकल का नॉन डेयरी क्रीम लिया है। यह बहुत ही ईजिली ये हमें अमूल का कोई भी शॉप होगा वहाँ पे मिल जाएगा। इसे हमें फ्रीज़र में रखना होता है, लेकिन थोड़ी देर पहले मैं इसे निकाल दी हूँ, इसलिए थोड़ा सा ये मेल्ट हो गया है। मैंने यह आधा लीटर के लगभग क्रीम लिया है। हम इसे एक इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से इसे बीट करेंगे। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर ना हो तो आप हैंड ब्लेंडर से भी इसे बीट कर सकते हैं, या फिर कोई फोक या स्पून की सहायता से भी इसे 10 से 15 मिनट आपको लगेंगे बीट करने में इसे टोटल। मैं पर इलेक्ट्रिक बीटर से कर रही हूँ तो मुझे इसे 5 से 7 मिनट लगेंगे। मैं आपको आइए दिखाती हूँ। ये लीजिए, हमारी क्रीम बनकर तैयार है। इसे हमें चेक करने के लिए इस तरह से हम ये करेंगे तो हमारे देखिए इसमें एयर बबल्स नहीं होंगे, बिल्कुल एकदम स्मूथ होगी। तो हम इस तरह से चेक करेंगे। और एक चेक करने का और तरीका है, ये देखिए मैंने इसमें आधा ही क्रीम लिया था, पूरी फुल हो चुकी है क्रीम हमारी। और इसे हम ऐसे पलटेंगे तो ये बिल्कुल हमारी क्रीम गिरेगी नहीं। तो ये हमारी क्रीम बिल्कुल बनकर तैयार है। इसे हम एक एयर टाइट कंटेनर में रखकर 3 से 4 दिन तक केक के ऊपर आइसिंग करने के लिए यूज कर सकते हैं। और एक बात का आपको ध्यान रखना रहेगा कि इसमें आपको चीनी नहीं मिक्स करना है, क्योंकि जो नॉन डेयरी क्रीम होती है उसमें चीनी मिक्स होती है पहले से ही, तो इसलिए हम इसमें चीनी बिल्कुल मिक्स नहीं करेंगे। क्रीम हमारी तैयार है। आइए अब हम पाइनएप्पल सिरप बना लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर 50 ग्राम चीनी लिया है, और ये पाइनएप्पल को आधा पाइनएप्पल को मैंने थोड़ा महीन और थोड़ा सा चौकोर चौकोर पीस में कट कर लिया है। सिरप बनाने के लिए मैं एक बर्तन में 1 कटोरी में पानी ले रही हूँ, और ये आधा कटोरी चीनी है। चीनी और पानी का रेशियो अगर 100 ml आप पानी ले रहे हैं तो 50 ग्राम चीनी लीजिएगा। इसे हम गर्म करके ये पाइनएप्पल इसमें डालकर इसका सिरप 5 मिनट तक इसे हम पकाकर इसका सिरप बनाएंगे। हमने ये चीनी पूरा पिघला लिया है। अब इसमें हमने ये जो पाइनएप्पल का पीस लिया है इसे डालकर 5 मिनट के लिए हम इसे पका लेंगे, सॉफ्ट होने तक। 5 मिनट हो गए हैं। हम अपनी गैस की फ्लेम को बंद करते हैं और इसे हम एक स्ट्रेनर की मदद से इसे छान कर अलग कर लेते हैं। हम इसे एक छन्नी की मदद से छान कर ये पाइनएप्पल के पीस और इसका जो सिरप है उसे अलग कर लेते हैं। सिरप हमको केक में लगाने के लिए काम आएगा, और पाइनएप्पल हम क्रीम में मिक्स करेंगे। ये हमारा पाइनएप्पल सिरप भी तैयार हो गया है, और ये पाइनएप्पल भी हमारा चीनी में अच्छे से पककर तैयार हो गया है। अब हम केक की लेयर को कट कर लेते हैं। पहले हम ऐसे इसे हम 3 भाग में कट करेंगे, तो 3 जगह एकदम बराबर बराबर निशान लगा लेते हैं। अगर आपको ऐसे निशान लगाने में दिक्कत हो रही है तो आप एक स्केल से आप निशान लगा सकते हैं। इस तरह से कट कर लें, और फिर हम चाकू की सहायता से इसे चारों तरफ ऐसे एक बार कट लगा लेंगे। हमने इस पे चारों तरफ निशान लगा लिया। अब हम एक थ्रेड लेंगे, धागे से हम इस पे इस तरह से करेंगे तो हमारे केक की लेयर बहुत अच्छी कटती है। इस तरह से हम चारों तरफ से इसे धागा ऐसे खींचते हुए निकाल लेंगे बाहर। ये लेयर हमारी देखिए बिल्कुल एकदम अच्छे से कट के तैयार है। अब हम इसी तरह से दूसरी लेयर भी कट कर लेते हैं। हमने तीनों केक की लेयर को कट कर लिया है। ये हमने जो पाइनएप्पल सिरप बनाया था उसे हम केक के चारों तरफ अच्छे से डालेंगे। और ये आपको ध्यान रखना है कि ये साइड में हम थोड़ा अच्छे से सिरप डालेंगे, क्योंकि ये हमारे जो किनारे के साइड होते हैं वो थोड़े हार्ड होते हैं ज़्यादा। तो हम एकदम अच्छे से शुगर सिरप इसमें डालेंगे। हमने ये आधा बर्तन में क्रीम निकाल लिया, और ये जो पाइनएप्पल के छोटे छोटे पीस थे ये हम क्रीम में मिक्स करके इस पर लेयर करेंगे। क्रीम में हम इसे चारों तरफ एकदम अच्छे से मिक्स कर लें। ये क्रीम हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम इसे केक के ऊपर इसे लेयर करेंगे। हमने केक के ऊपर एकदम अच्छे से क्रीम चारों तरफ स्प्रेड कर लिया है। अब हम इस पे दूसरी लेयर सेट करेंगे। अब इस पे भी हम शुगर सिरप लगा लेते हैं चारों तरफ अच्छे से, और फिर क्रीम हम इस पे भी कोट कर लेंगे। हमने केक की तीनों लेयर एकदम अच्छे से सेट कर ली है, और इसे हम एकदम रफली इस पे क्रीम चारों तरफ स्प्रेड कर लिए हैं। अब इसे हम 1 घंटे के लिए फ्रिज में रखकर सेट करेंगे, फिर हम इसकी फाइनल फिनिशिंग करेंगे।
1 घंटे हो गए हैं, केक को मैंने वापस बाहर निकाल लिया है और इसे अब हम थोड़ी सी क्रीम लगा के वापस सेट कर, मैंने क्रीम लगा ली है। और इस तरह से अगर आप इसे सेट करने के लिए एक नाइफ, अगर आपके पास पैलेट नाइफ हो और नहीं है तो आप इस तरह से कोई भी बच्चों की पुरानी कॉपी हो तो उसको आप कटिंग करके आप इससे भी इसे बिल्कुल स्मूथ कर सकते हैं। अगर ये भी ना हो तो आपके पास कोई मास्टर कार्ड या वीज़ा वगैरह हो तो उससे भी आप इसे सेट कर सकते हैं। मैंने केक की क्रीम को अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड कर लिया है और फिनिश कर लिया है। मैं यहाँ पर इसे 2 टियर केक बनाने जा रही हूँ, तो मैंने एक यहाँ छोटा भी केक बनाया है, इसे भी फिनिश कर लिया है। इसको मैं इसमें डालने के लिए यहाँ पर एक मेरे पास ये स्ट्रॉ है, मैं यहाँ पर इसे बीच में डालूंगी जिससे कि ये अगर ऊपर मैं केक डालूंगी तो उसे अच्छे से सपोर्ट मिलेगा। ये हम बिल्कुल बीच में इसे चारों तरफ से नाप के बीच में ही डालेंगे जिससे कि हमारा केक एकदम बराबर सेट हो। ये दोनों केक को हमने सेट कर लिया है, अब इसे हम थोड़ा डेकोरेट करते हैं। छोटे वाले केक का मेज़रमेंट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। मैंने इसे चॉकलेट, स्प्रिंकल से और ये पाइनएप्पल के थोड़े पीस और चेरी से मैंने इसे डेकोरेट कर लिया है नोजल की सहायता से। आप भी इसे बनाइए और अपने हिसाब से इसे डेकोरेट करिए। अगर यह मेरा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कुकिंग विद किरण चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।